वॉइस, आज की आवाज। इंदौर के जीपीओ चौराहा स्थित पोस्ट ऑफिस से भी रेलवे के टिकट बुक करवा सकते हैं। इस व्यवस्था की जानकारी इंदौर वासियों को नहीं है। इसकी मुख्य वजह पोस्ट ऑफिस में रेलवे आरक्षण काउंटर की सूचना का किसी भी प्रकार का पोस्ट ऑफिस के बाहर या अंदर बैनर पोस्टर नहीं लगा हुआ है। सिर्फ एक काउंटर बना है जिसके ऊपर रेलवे आरक्षण सेवा लिखा हुआ है। इसलिए लोगों को इंदौर में डाकघर में टिकट की व्यवस्था भी मुहैया कराई गई है, इसकी जानकारी ही नहीं है। इंदौर के कुछ ही लोग हैं जिन्हें यह पता है कि पोस्ट ऑफिस से भी रेलवे की टिकट बुक कराई जा सकती है। मीडिया की टीम जब इंदौर के पोस्ट ऑफिस पहुंचती है तो वहां पर मौजूद लोगों से पूछती है कि यहाँ क्या रेलवे का टिकट बुक हो जाएगा, तो लोगों के लिए यह सवाल बड़ा आश्चर्यजनक होता है। कुछ लोग जवाब देते हैं कि यह पोस्ट ऑफिस है, यहाँ स्पीड पोस्ट और कुरियर से संबंधित काम होता है। टिकट बुक कराना है तो रेलवे स्टेशन जाए। वहां पर मौजूद लोगों ने जवाब तो सही दिया, क्योंकि जैसे ही हमारे मन में रेलवे टिकट बुक करने का सवाल उठता है तो सीधा रेलवे स्टेशन का काउंटर नजर आता है। एक तरफ रेलवे स्टेशन काउंटर पर लंबी लंबी लाइनें होती हैं। घंटों इंतजार करने के बाद टिकट बुक हो पाता है। आलम यह है कि तत्काल का टिकट बुक कराने के लिए देर रात से ही लोग लाइन में लग जाते हैं। इसके बावजूद सुबह कई बार बिना टिकट कराए वापस लौटना पड़ता है। वहीं दूसरी तरफ पोस्ट ऑफिस में बना रेलवे काउंटर खाली पड़ा रहता है, क्योंकि आम जनता को जानकारी ही नहीं है कि पोस्ट ऑफिस में भी रेलवे की टिकट बुक करने के लिए एक काउंटर बना हुआ है जहां आप टिकट बुक करा सकते हैं। तत्काल टिकट से लेकर एसी स्लीपर कोच के टिकट पोस्ट ऑफिस के टिकट काउंटर से बुक किए जाते हैं। 28 जनवरी 2017 से इंदौर के डाकघर में टिकट की व्यवस्था मुहैया कराई गई है, लेकिन इन 4 सालों में इंदौर की 10% जनता को ही पता है कि इंदौर के डाकघर में रेलवे टिकट काउंटर बना हुआ है। अपने दर्शकों को जानकारी देते हुए हम बताना चाहेंगे कि आप रेलवे स्टेशन की भीड़ भाड़ वाले काउंटर से अगर बचना चाहते हैं और बहुत ही कम समय में बिना परेशान हुए टिकट बुक करना चाहते हैं तो इंदौर के पोस्ट ऑफिस जाकर खिड़की नंबर 12 से अपनी टिकट बुक करा सकते हैं। ये 2017 से इंदौर जीपीओ में पीआरएस काउंटर संचालित किया जा रहा है और आम जन को इसके बारे में हम पूरा प्रयास करते हैं कि इसकी जागरूकता रहे, जिसके तारतम्य में अगर ये लॉकडाउन अवधि का पीरियड छोड़े तो उस वक्त रिजर्वेशन कम हुए थे, बाकी सामान्य तौर पर रिजर्वेशन होते हैं। लेकिन कुछ दिनों से हो सकता है त्यौहार का टाइम हो, लोग जो अपने घर जाना चाहते थे वो जा चुके हैं, जो आना चाहते थे वो आ चुके हैं, इसलिए संभव है कि भीड़ कम हो। अदरवाइज नॉर्मल काउंटर। लेकिन सर ये माना जा सकता है कि अवेयरनेस नहीं है, मतलब लोगों को भी जानकारी नहीं है कि हाँ, यहाँ पे टिकट होता है मैक्सिमम लोगों को। चूँकि अब ऑनलाइन सिस्टम अवेलेबल है, घर बैठ के ही लोग सुविधाएँ प्राप्त कर पाते हैं, इसलिए संभव है कि वो किसी काउंटर पे, या चूँकि कोविड का भी टाइम चल रहा है, सोशल डिस्टेंसिंग हो गई, फिर भीड़ भाड़ में जाना लोग शायद बच रहे हो, इसलिए लोग नहीं आ रहे हो। बाकी सामान्य तौर पे अपने यहाँ अच्छी बुकिंग होती है। ये माना जा सकता है सर इसको कि इसमें जागरूकता लाने की और जरूरत है। बिल्कुल बिल्कुल, हमारा पूरा प्रयास है। विभाग अपने हर स्तर पे प्रयास कर रहा है कि जो इंदौर जीपीओ के माध्यम से पीआरएस की सुविधा दी जा रही है वो आम जन तक पहुँचाई जाए। हाँ जी, डाक विभाग ने कुछ चिन्हित पोस्ट ऑफिस किए हैं जिसके माध्यम से पीआरएस सेवाएँ दी जा रही है।